which has been on air on Sony TV Monday to Friday at 9 PM. And Surini is a jhalli. She has no time to get ready for herself. It's just opposite of what I am, who I am. A stark contrast of Teena Dutta for sure. And she's just jhalli. You will always see her in those oversized baggy jeans with a pair of sneakers and an oversized shirt. Maybe if she wears extra small, she will be in her medium sized shirts and t-shirts. But it's a fun character. She loves challenges. She believes that change is the only thing that's constant. Aur badlav mein believe karti hai ladki aur badlav lana chahti hai apni zindagi mein, dusro ki zindagi mein. She's fun loving, she's a carefree girl, and I can promise you that you guys are gonna enjoy the show. So please do watch Hum Rahe Na Rahe Hum. Sabse pehle college fest mein aaye aap, kitna nostalgic feel ho raha hai kya? कुछ कॉलेज की यादें ताज़ा हुई? ऑनेस्टली बहुत ज़्यादा नॉस्टैल्जिक फील हो रहा है डेफिनेटली, बिकॉज आई कुडंट फिनिश माई स्टडीज़ एक्चुअली. मैं जब उत्तरण के लिए आ गई थी आई वॉज 18 ओनली, सो आई कुडंट कम्प्लीट माई स्टडीज़. सो मेरा हमेशा से ये था कि यू नो आई मिस्ड आउट ऑन लिविंग अप टू दैट इंटायर कॉलेज लाइफ, बट नो रिग्रेट्स अगेन. मैं जीवन में किसी चीज़ का मुझे कोई रिग्रेट्स नहीं है. But definitely it's a feel good factor, you know, meeting all these young generations so full of energy with a lot of vibe in them. It's gonna be fun for sure. Right. Also, kya cheez yahan par karne wali hai? IDM ka jo fest hai usko lekar kya kehna? So jo inka fest hai, definitely they have invited me because I am more into fashion and styling and all of that, and the best part is these students, these young people, they really appreciate the kind of work I do, the way I dress up, the way I project myself. So I am just here to pump them up, to motivate them a bit, and just to spend some time with them, and that's the best thing one can do. Teena ji, bahut sare designers apne designs ko pesh karne wale hain yahan par, to usko dekhne ke liye kitne excited hai? Kya koi suggestion share karne wale hain? मैं सजेशंस तो नहीं शेयर करना कर सकती हूँ, एंड बिकॉज मैंने डिज़ाइंस देखा नहीं है और मुझे पता नहीं है कि कौन कौन से डिज़ाइनर्स है और क्या डिज़ाइंस है. सो डेफिनेटली आई वोंट बी एबल टू गिव मच इनपुट ऑन दोज ग्राउंड्स. आपको क्या लगता है फैशन इंडस्ट्री किस तरफ जा रही है, कितना आगे बढ़ रही है? फैशन इंडस्ट्री इज़ ब्लूमिंग. आई थिंक दिस इज़ वन ऑफ द मोस्ट ब्लूमिंग इंडस्ट्री, एंड फैशन हैज़ टेकन अ डिफरेंट stand altogether, you know. And to me, when it comes to fashion, I believe that whatever you're comfortable in, whatever that makes you feel confidence, that makes you confident, you should just flaunt that, you know. It's not like that you have to follow a certain amount of trends ki ye fashion mein chal raha hai, so you have to flaunt that or you have to do that. Nowadays, you know, body shape, nothing at all matters, skin color, nothing matters, and the designers are actually keeping everything in mind. From making an extra small dress to double XL, triple XL, and that's what amazes me. And I like those kind of designers because, yeah, like I wear extra small and my mom wears 2XL, 3XL, you know, so there's no shame in that. It's just whatever makes you feel comfortable, whatever you can flaunt, whatever you are confident in, so you should just flaunt that. टॉकिंग अबाउट शो, क्या कहना चाहेंगे, क्या कॉम्प्लीमेंट्स मिल रहे हैं? ऑनेस्टली बहुत ज़्यादा कॉम्प्लीमेंट्स मिल रहा है. आई एम रियली रियली हैप्पी कि व्यूअर्स को अच्छा लग रहा है मेरा शो. स्टोरी बहुत डिफरेंट है, इट्स बेस्ड ऑन अ रियल स्टोरी, सो शायद इसकी वजह से लोगों को अच्छा लग रहा है. बहुत रियलिस्टिक है हमारा शो, इट्स नॉट लाइक एनी अदर डेली सोप, टिपिकल डेली सोप की तरह नहीं है, एंड बेस्ड ऑन अ रियल स्टोरी, सो ऑडियंस को भी अच्छा लग रहा है. इट्स गॉट अ फ्रेश फील एंड वाइब टू इट, गेटिंग गुड रिव्यूज़. अभी लास्ट टू एपिसोड्स में मैंने गाना भी गाया है एंड पीपल आर लविंग इट एंड अप्रिशिएटिंग इट, सो या इट्स वन. मैं बहुत ज़्यादा थैंकफुल हूँ, यू नो, जब मैं ये कैरेक्टर प्रोजेक्ट कर रही थी, पोर्ट्रे कर रही थी, और जब ये कैरेक्टर ऑफर हुआ था मुझे, सो आई वॉज रियली एक्साइटेड. और मेरी बस यही उम्मीद थी और इच्छा थी कि आई होप ऑडियंस इसको पसंद करे और ऑडियंस को मेरा एक्टिंग, मेरा परफॉर्मेंस, मेरा कैरेक्टर अच्छा लगे. एंड जब मुझे मैसेजेस मिलते हैं सोशल मीडिया पे, DMs करते हैं या फेसबुक, इंस्टा, वेर एवर, ट्विटर पे, सुरीली ट्रेंडिंग एंड ऑल ऑफ दैट, सो डेफिनेटली यू नो बहुत प्राउड फील होता है, बहुत अच्छा लगता है कि हाँ ठीक है, मैंने कुछ अच्छा काम किया, मेरे मेहनत फल ला रहे हैं. सो थैंक्स टू ऑल माई फैंस फॉर शेयरिंग मी विद सो मच लव. अगर मुझे जज करना है, मैं उस दिन डिपेंड करता है मेरे मूड के ऊपर, डिपेंड करता है कि यू नो आई एम
आई एम वेरी ईजी टू गो पर्सन व्हेन इट कम्स टू फैशन. मैं बहुत ज़्यादा फिनिकी नहीं हूँ. इफ़ आई लाइक सर्टन आउटफिट आई लाइक इट. मतलब इट डजेंट हैव टू बी फ्रॉम अ वेरी बिग डिज़ाइनर. लाइक रिसेंटली मैंने जब हिंदुस्तान टाइम्स का फैशन शो में मैं गई थी फैशन अवार्ड्स में, सो आई वॉज वेयरिंग अ ड्रेस दैट इज़ बीइंग डिज़ाइन बाय माई फ्रेंड. इट्स नॉट लाइक कि हाँ मुझे कुछ हाई एंड डिज़ाइनर्स भी पहन के जाना है रेड कार्पेट पे. सो इट्स नॉट लाइक दैट. सो वट एवर दैट आई लाइक, वट एवर आई फील कि मैं इसमें सुंदर देखूँगी, मैं इसको कैरी कर सकती हूँ, मैं इसको फ्लॉन्ट कर सकती हूँ, मैं बिंदास पहन लेती हूँ. नो सेकेंड थॉट्स अबाउट दैट. टीना जी, बॉलीवुड में ऐसी कौन सी एक्ट्रेस है जिसको मानती है आपकी बहुत फैशनेबल है और फैशन बहुत अच्छे से कैरी कर? आई रियली लाइक दीपिका पादुकोण व्हेन इट कम्स टू फैशन एंड स्टाइल एंड ऑल ऑफ दैट. आलिया भट्ट बहुत स्वीट है विथ नो मेकअप लुक, दैट रियली अट्रैक्ट्स मी एंड मुझे बहुत अच्छा लगता है तभी आलिया प्रोजेक्ट्स से. बहुत सिंपल, एलिगेंट, क्लासी. कुछ कहना चाहेंगे अपने फैंस से लास्ट? मैं फैंस से ये कहना चाहूँगी कि थैंक यू सो मच फॉर ऑल योर लव एंड थैंक यू सो मच फॉर शेयरिंग मी विद सो मच लव. कीप ब्लेसिंग मी एंड आई एम एवर सो ग्रेटफुल फॉर एवरीथिंग दैट यू गाइज डू फॉर मी एंड आई लव यू ऑल, लव ईच वन ऑफ यू. थैंक यू. आई लव टू प्ले विथ माई आई लाइनर्स. मुझे मेकअप के साथ खेलने में बहुत शौक है. आई लव टू ड्रेस अप प्रिटी. आज थोड़ा सा टाइम था, मैं दूसरे फोटोशूट में भी थी एक्चुअली. सो तभी हम लोग एक्सपेरिमेंट कर रहे थे. सचिन ने मेकअप किया है, सो ही इज़ डन येल्लो एंड पिंक एंड बिकॉज कलर्स है इसका कलरफुल. लाइफ में कलर्स होना ज़रूरी है. सो या दैट्स ऑल अबाउट इट. थैंक यू. थैंक यू. क्या कहना चाहेंगे, कॉलेज इवेंट में आपके कैसा लग रहा है, कितना नॉस्टैल्जिक लग रहा है? आप भी कभी कॉलेज में रही होंगी और वेल कॉलेज इवेंट ऐसा नहीं है कि दिस इज द फर्स्ट टाइम दैट आई हैव बीन कनेक्टेड विद कॉलेज. आई थिंक सो विथ माई होल लाइफ, बिकॉज अगेन एम टी वी करने से पहले आई हैव बीन अ मॉडल. सो आई हैव वॉक्ड रैंप फॉर फाइनल ईयर स्टूडेंट्स. सो द काइंड ऑफ एक्सप्रेशन या फिर जो उनका एक इमोशन रहता है, स्पेशली जो फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स रहते हैं जिनका शो केस रहता है, मतलब जिनके रैम्प पे हम कपड़े पहन के चलते थे एज अ मॉडल, तो दे हैव लॉट ऑफ इमोशंस कनेक्टेड टू इट. दे आर वेरी वेरी इमोशनल बिकॉज that is the first time that their design goes on ramp. So I think so it's something very emotional and I love to be a part of any college event because yes, kyunki meko apne college ki yaad aati hai. And MTV ke baad also I have been invited to many college events and I enjoy watching it because kahin na kahin wo ek jo stepping stone rehta hai. So after college, the moment you leave college, you step into your career and you start earning. To wo ek jo turning point rehta hai, wo bahut hi precious hai I think so because after that your life changes forever. वेल मैंने कुछ डिज़ाइंस उनके देखे हैं एंड ऑब्वियसली द डिज़ाइंस आर वेरी नाइस एंड आई विल से बेस्ट ऑफ लक टू एवरी वन. जितने लोग भी यहाँ से ग्रेजुएट होकर आगे जा रहे हैं, आई विश देम बेस्ट ऑफ लक फॉर द फ्यूचर एंड द करियर. उसके बाद लोग ईगरली वेट कर रहे हैं आपके अपकमिंग प्रोजेक्ट्स के लिए, तो क्या कुछ टीम है? वेल मैं खुद वेट कर रही हूँ क्योंकि एक प्रोजेक्ट मैंने किया है एंड आई एम अगेन वेटिंग फॉर समथिंग रियली गुड टू बैग इन. देयर इज दिस न्यू प्रोजेक्ट विच आई एम डूइंग विच इज़ इन जून, जो आपको दिख जाएगा. वैसे इट्स कमिंग ऑन टीवी तो आपको पता चल जाएगा जल्द ही. आपने एक रियलिटी शो ऑलरेडी किया है, क्या अगर फ्यूचर में कोई ऑफर्स आते हैं तो क्या एक्सेप्ट करना पसंद? सिर्फ बिग बॉस करूँगी एक्सेप्ट मैं अभी, और कोई नहीं. वेल मैं उनको यही बोलूँगी कि थैंक यू सो मच फॉर लविंग मी एंड ऑलवेज एक्सेप्टिंग मी द वे आई एम. आई थिंक सो कि मैंने जितना भी काम किया था, एक्सेप्ट मी द वे आई एम एंड आई एंजॉय दैट थिंग. थैंक यू सो मच. Well, I guess I'm attending the college events after a very, very long time and it reminds me of my own college days and I really like the way it's set up and the kind of enthusiasm the students are showing. It reminds me of my college days and I'm excited to see what's happening inside. Yeah. Your recent photo shoot with Siddharth Malhotra is trending. It is going viral. Yeah. What compliment you are getting and how was your experience working with? Well, working with Siddharth was really beautiful experience for me because he's an A-lister and the way he accepted me as a photographer and the way he was posing, it was a shoot for hardly like 10-15 minutes, but it was an awesome experience for me. And I feel, you know, after a lot of hard work, I was able to get into the Bollywood League and I'm thankful to everybody for their best wishes and prayers. And any of your upcoming projects you'd like to share? Well, I'm shooting a couple of A-listers very soon. I don't want to reveal their names and I'm also doing a campaign for a shoe brand. So that's the latest project I'm working on. Thank you.
थैंक यू सर। डिज़ाइनर का फेस्ट है, डिज़ाइनर बहुत सारे यहाँ पे अपने डिज़ाइन प्रेजेंस कर रहे हैं, क्या कहना चाहिए डिज़ाइंस आपने देखे? तो मैंने जो शो देखा, जो डिज़ाइंस देखे, आई वॉज ब्लोन अवे। मतलब इन लोगों ने इतनी मेहनत से, इतनी क्रिएटिविटी से, लाइक दे थिंकिंग इज वे टू आउट ऑफ द बॉक्स। तो इन लोगों ने इतनी मेहनत, इतना मन लगा के काम करा, आई वॉज वेरी वेरी मच सरप्राइज। बहुत अच्छा, इट वॉज फैबुलस। बहुत सारे स्टूडेंट्स से कितना नॉस्टैल्जिक लगा आपके कॉलेज के डेज, याद है? जब मैं कॉलेज में था तब मैं फैशन शो में वॉक करना चाहता था, बट मैं सेलेक्ट नहीं हो पाया था उसमें। तो अभी जब मैंने इन लोगों को देखा, इन लोगों का एंथुजियाज़म, कितने एंथुजियास्टिक थे ये, इतने मतलब अंदर से इनकी एक नर्वसनेस थी। वे चल रहे हैं, जब इनके मॉडल्स चल रहे हैं तो ये लोग थोड़ा नर्वस हो रहे हैं बैक स्टेज। इट वॉज क्रेजी। मतलब टेक्निकली इफ़ यू सी 5 years डाउन द लाइन, 10 years डाउन द लाइन, यही लोग इंडिया के फ्यूचर हैं फैशन वर्ल्ड में। सो आई वॉज वेरी गुड, लाइक दे वर वेरी मोटिवेटेड, वेरी हार्ड वर्किंग। देखो, मेरे को ऐसा लगता है कि आप जिस चीज़ में कंफर्टेबल हो ना, वो फैशन है। अब वो रणवीर सिंह ने एक बबल ब्रेक करा है, फिर रणबीर कपूर हैं, तो सब लोग का अपना अलग अलग टेस्ट होता है, अपना अलग अलग जॉनरा होता है। इट्स जस्ट दैट यू नीड टू बी कंफर्टेबल इन व्हाट यू आर वेयरिंग, दैट्स अबाउट इट, दैट इज़ फैशन। कुछ नहीं होता कि ये रिस्ट्रिक्टेड है कि आप यही पहनो या फिर यही पहनो, ये नहीं पहनो। जो आपको अच्छा लग रहा है, जिसमें आपको लगता है कि आप कैरी कर सकते हो, वो फैशन है। तो अभी मेरी फर्स्ट फिल्म आई थी जिसको आप सब ने बहुत प्यार दिया, गांधी कोर्ट से, जो कि राजकुमार संतोषी सर ने डायरेक्ट करी थी, उन्होंने मेरे को लॉन्च करा था उस फिल्म में। अभी मेरी नेटफ्लिक्स पे जुलाई में एज अ मेन, वन ऑफ द मेन प्रोटैगनिस्ट फिल्म रिलीज़ हो रही है, उसका नाम है आयुष्मती गीता मैट्रिक पास। तो आप लोगों का उसमें सपोर्ट चाहिए, और सॉन्ग्स आ रहे हैं अभी, जाह्नवी के साथ ऐड आ रहा है, तो उसमें भी आपका सपोर्ट चाहिए। और जैसे आप लोग सपोर्ट करते रहते हो, वही बस बरकरार रहे। Thank you so much. This is Anmol Kakkar and I am a designer. I'm here today at the ITM Institute of Design and Media, and I've just experienced a fabulous collection from so many designers, various collections actually. Some great work, young vibe, excellent on the ramp. I'm sure they'll go a long way. Excellent job. Any message for the students? Just be you, stay true to your aesthetic. Don't get waylaid by what's happening around. If you're a black person, you're a neon person, you're a solid person, stay to what you are. Create and design what you know best. It comes through in your work. Thank you. के जो डिजाइनर्स हैं, जो स्टूडेंट्स हैं, वो अपने डिजाइन यहाँ पर पेश कर रहे हैं, क्या कहना चाहेंगे इस बारे में? मैं अभी जस्ट एंटर हुई हूँ, मैंने कुछ देखा नहीं है, बट आई एम श्योर बहुत ही टेरिफिक शो, ग्रेजुएशन शो है इनका, तो बहुत ही टेरिफिक होने वाला है। बिकॉज मैं जो लास्ट इवेंट में आई थी, दैट्स व्हेन आई गॉट टू नो कि जब हम ITM इंस्टीट्यूट ऑफ डिज़ाइन एंड मीडिया कहते हैं, तो डिज़ाइनिंग का लेवल, फैशन का लेवल सब अलग है। इट इज़ वेरी लाइक इंटरनेशनल। तो आज मुझे, आई एम श्योर कि ये जो शो हो रहा है, ये भी एकदम इंटरनेशनल लेवल का ही हो रहा होगा। सो आई एम पर्सनली लुकिंग फॉरवर्ड टू सी दे आर फैशन, कि ये लोग कौन सा स्टेटमेंट कर रहे हैं, बिकॉज सारे स्टूडेंट्स बहुत टैलेंटेड हैं। या ऑफकोर्स, बिकॉज मैं खुद लॉ स्टूडेंट हूँ, ऑफकोर्स फैशन नहीं, बट वो जो शो हम पुटअप करते हैं फॉर द व्यूअर्स ऑल्सो, एंड जितने भी लोग ITM के बारे में नहीं जानते, इस तरह के शोज बहुत बड़ा मैसेज भेजते हैं, दैट पीपल स्टार्ट टू नो अबाउट सो मैनी इंस्टीट्यूट्स जिसके बारे में लोगों को ज़्यादा पता नहीं है। सो आई एम वेरी एक्साइटेड। मुझे मेरा कॉलेज टाइम ऑफकोर्स याद आता है, बट कम्फर्ट, जो भी चीज़ मेरे को कम्फर्टेबल रखे, मुझे ऐसा नहीं लगे कि 10 लोग मुझे वैसे देख रहे हैं, ऐसे तो केयर नहीं करना चाहिए, लेकिन फिर भी मैं माहौल के हिसाब से ड्रेसअप होती हूँ हमेशा। मुझे ऐसा लगता है ड्रेसअप फैशन वही है जो अपने को एकदम, अभी आपने चेक शर्ट पहना है, हवा आ रही है, काफ़ी है, फैशन है वो। सो फैशन इज़ कम्फर्ट। नहीं, मेरा अपकमिंग प्रोजेक्ट इज़ जस्ट कि मैं यूट्यूब के ऊपर अपना सारा कंटेंट स्टार्ट करने वाली हूँ। इंस्टाग्राम पे अभी मैंने 1 million फॉलोअर्स कंप्लीट किया और मैं बहुत खुश हूँ। तो अब मैं यूट्यूब पे अपना एंटरटेनमेंट स्टार्ट करने वाली हूँ। अच्छा, एक टॉक शो हम करने वाले हैं जिसमें बहुत अच्छे अच्छे नाम, जिन्होंने बहुत बड़े काम किए लेकिन उनको उतना शाइन करने का मौका नहीं मिला, उनको मैं आप तक पहुँचाऊँगी इंशाल्लाह। और अभी मैं अंदर जाके ये शो एन्जॉय करने वाली हूँ। सो थैंक यू। थैंक यू सो मच।
थैंक यू। I'm very happy and honored that they have invited me here at ITM Fashion Show. It's the graduation annual show and बहुत अच्छा event है. Students हैं, designers ने बहुत अच्छा काम किया है and I feel that they have really put their heart and soul in the collections. The collection is really nice. Faculties ने अच्छा guidance दिया है उनको, that's why they have come up with such beautiful garments and very known faces are walking. Candice is there and I can just relate to my old college days that when I did the graduation show there, it was like really good to be a part of this event. Yeah, right now I'm working with Femina Miss India, so Miss Diva is gonna come up and a lot of events are gonna come up. So looking forward to it.